अस्सलाम वालेकुम दोस्तों कैसे हैं आप सब? ठीक है, तो आप सब ठीक होंगे तो खैर खैरियत से होंगे। तो दोस्तों ये देखिए आज कुछ सामान लेके आया हूँ मैं। सो फूड बनाने लगा इनका अच्छा सारा। ठीक है, इधर हम इसको रखते हैं जी। ठीक है, और आपको चीज़ें बताता हूँ कौन कौन सी हैं और क्या क्या है। ठीक है जी, ये सबसे पहले आ जाता है जी हमारे पास क्या, सबसे पहले पुदीना आ जाता है जी, ये देख लें। ठीक है, ये 1 2 निकल जा। तो उसको सबसे पहले मेरे पास पुदीना आ गया। ठीक है, पुदीना ठंडा होता है गर्मियों में, अपने बस को पुदीना लाजमी है। ऐसे ही काट के नहीं, ऐसे हम इनको सामने रख देंगे। एक पेड़ के लिए मेरे ख्याल है 2-3 पत्ते 4 पत्ते इतने बहुत है एक पेड़ के लिए। ठीक है, फिर मैं ज़्यादा रख देता ताकि खाते हैं। ये बता तो पुदीना है हमारे पास, और ये गाजर है येलो वाली, और ये 2 शिमला मिर्च हैं, और ये इधर हमारे पास आ जाता है जी खीरा, 1 खीरा। ठीक है जी, ये देख लो। बाकी ये सामान मैं काटता हूँ, काट के मिक्स करके फिर आपको दिखाता हूँ। उससे देखें मैंने काफ़ी चीज़ें मैंने काटी हैं। बाकी अभी मेरा कज़न है उसको लगा दिया मैंने। ठीक है, एक ये मेरा कज़न है और एक ये, इनको लगा दिए मैंने, काटे जाएंगे। बाकी अभी मैं सब का पानी चेंज कर लेता हूँ। पानी चेंज करके फिर एक और काम है वो भी करना है, तो वो आपको बताता हूँ बाद में। ठीक है, पहले इनका पानी चेंज करते हुए देखिए मैंने ना, इसने पुदीने का ये उस्मान और ये उमर, इसने पुदीने के 2 पत्ते नीचे फेंके। तो देखिए ये ड्रोगो चिली अभी ऊपर आई है, नहीं तो ये भी पहले नीचे ही थी। ड्रोगो अभी भी खा रहा है, देखिए आवाज़ सुन के ऊपर आ गया। तो दोस्तों देखिए कज़न आए हुए हैं, इनको काम पे लगा दिया। ठीक है, और ये भाई तंग करी जा रहा है मुझे। कभी इसमें ये देखिए ये कील ठोका है, कभी इसमें कील ठोका है। देखिए तंग करी जा रहा है, ये बहुत ये अच्छा काम कर रहा है। वो देखिए ना मेरी मदद कर रहा है। ठीक है, तो अभी इसने कोटियाँ भी धो रहा है और अभी इसने मेरे साथ हेल्प भी कराई है काटने में। ठीक है, माशाल्लाह देखिए सोप फूड हमारा मुकम्मल हो गया। यही डालेंगे इनको। ठीक है, बाकी साथ इसके पुदीना मैं काटता नहीं, ऐसे ही रखता हूँ, खाते हैं। देखिए अभी वो नीचे 2-3 लोगों ने पत्ते फेंके हैं, तो मैं ऐसे फेंकता नहीं, मैं ऊपर रखता हूँ। इन लोगों ने फेंके तो वो नीचे आ गए थे, ड्रोगो और चिली नीचे आ गए थे खाने के लिए। ठीक है, तो ये भी दोनों ना बस बॉक्स में घुसे रहते हैं, दोनों बॉक्स में घुसे रहते हैं माशाल्लाह। पहले तो एक दूसरे फीमेल मेल को पास ही नहीं आते देती थी, अब दोनों माशाल्लाह बाउंड हो गए हैं, बॉक्स में जाना शुरू हो गए। नेस्टिंग देखें मैं उस दिन इनको लहसुन डाला, पुदीना वगैरह, ये देखें नेस्टिंग कर रहे हैं। देख रहे हैं आप, कुछ मैंने पहले रख दी थी, वो इन लोगों ने अंदर सेटिंग की है। अब ये इधर से लेके जा रहे हैं पुदीना वगैरह, तो जाकर नेस्टिंग कर रहे हैं। हाँ हो गई है, होगी, कोलियाँ चल गई। लाओ इधर रखो, इधर रख, दोनों लड़ रहे हैं कि मैंने रखनी है। तुम इधर चल जाओ ना, ये पहले सीढ़ी उधर करते हैं। ठीक है, ये देखो सीढ़ी, ओए एक आता है। नहीं ये नीचे से चला, अंदर जा, वो उधर रखनी है। मैं बताता हूँ 1 मिनट इधर रखनी है। एक मैं कुंडी लगा लूँ। हाँ 1 मिनट उस्मान मैं बताता हूँ। हाँ एक इधर रख, दूसरी भी उसके साथ रख दे। बस इसको थोड़ा सा इधर कर, वो उमर इसको थोड़ा सा इधर कर, पीछे वाली, बस गिराना ना दे। चल तू इधर रख दे, एक इधर रख इस कोने में। हाँ थोड़ा उधर करके रख, थोड़ा उधर करके, और दूसरी उधर रख दे। बस ठीक है, थोड़ा इधर करके रख वो, बस ओके हो गया। अभी देखना खाने आ जाएंगे। तो दोस्तों सोप फूड वगैरह इन लोगों ने मेरा ख्याल है कि खा ही ली है। ठीक है, मैं 3-4 घंटे के बाद आया हूँ ऊपर। ठीक है, मैं डाल के नीचे चला गया था, अभी ऊपर आया हूँ। ठीक है, तो अभी हम बर्तन वगैरह निकाल लेते हैं इनके, और दाना वगैरह मैं इनको साफ़ करके तो डाल देता हूँ। ठीक है, तो ये थी आज की हमारी वीडियो। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक लाजमी कर दीजिएगा, और मेरे चैनल डी को सब्सक्राइब भी लाजमी कर दिया। मिलेंगे इंशाल्लाह कल। अभी के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।